which, as you all are aware, that Federation has very seriously taken the note of people who have not abided by the instructions given by the Federation. As far as Pakistan is concerned, their artists are concerned, their talents are concerned, their people are concerned. We have issued a non-cooperation against any Pakistani performer performing here or any Indian performer performing outside, especially after post-Pulwama attack. And we all were aware of it. Jaise hi hume pata chala ki Mika ji has gone and performed there in Pakistan, we all were in shock. The entire Federation was in shock. And we issued a non-cooperation, as Tiwari ji has said, that this is not done, and emotionally the entire country is charged, and India is bleeding because of Pakistan. Mika reached out to the Federation, FWIC. He said he would like to meet us. And we as Federation, he being a member of his association, we accepted his letter and we met him today. And the entire discussion where he explained the Federation that what was the reason he had gone to Nanaka Sahib, the holy place, for darshans, and he had signed this contract much before the Pulwama attack also. But we were at the moment not ready to accept, because whether it's a contract or not a contract, in due respect towards a person who belongs to our fraternity, he has openly apologized to the Federation and to the nation as such. That's what he will say it himself also, that this will not happen again. Federation has issued notices yesterday and is issued today also. All the FM stations, all the radio stations, all the music companies, all the producers, all crafts, whosoever it is, will have to stop playing Pakistani singers' songs on their stations. And we are going to take this very seriously. On a very serious note, we are approaching the government authorities also, that as Mika rightly said, that I should not be targeted as an individual. And we have told him that it's not he only, sirf yehi nahi hai jinko humne jinke against humne ye non-cooperation issue kiya hai. This is an issue which is related to the country and for the artists, for all of us, because artists are not gods. Artists, for artists also, nation comes first. So till the time the country is not being stopped bleeding because of our neighboring country, we also owe responsibility towards our country. So with all good feelings, with all this thing, because Mika has come and he belongs to our industry, he belongs to association which is our member, we discussed and we debated with him, and we all together, the entire Federation and all the affiliates, not only four or five affiliates, we called up every affiliate, and we came to a decision that in good humility and good relation with Mika, because he is a known person from the industry, he is respected in this country, he is a iconic figure in this country of ours, so we will not be harsh enough, and he has a full right, and we all have faith, he also has faith in us, in good this thing. Let us start a new beginning, and we are taking this non-cooperation back with the condition which Mika has told us, committed to us, that it will not happen again. That's all. Mika, thank you, sir. First of all, सबका मैं शुक्रगुजार हूँ. आप इतना सपोर्ट करते हैं, और मेरी सिर्फ आपसे गुजारिश है कि आप हमेशा सही लोगों को सपोर्ट करें. एक सेकंड, संजय. इज इट ओके? जी सर. देखिए, जब मैंने पाकिस्तान में शो करा था, मेरा मेन यही था कि मुझे ननकाना साहब जाना है. सबको पता है कि रास्ते खुले हैं, और पंजा साहब वहाँ गुरुद्वारा, जो कि नवंबर में फिर बहुत बड़ा वहाँ पे फंक्शन होगा, जबकि गुरु नानक देव जी का वहाँ पे जन्मदिन होता है. तो मेरा ऐसा नहीं था, और बहुत पुराना ये शो था हमारा, कमिटमेंट थी, और मैं वहाँ थर्ड को पहुँचा हूँ, तो फिफ्थ को आई गेस कश्मीर का ये जो बहुत बड़ा मुद्दा था. तो मेरा कोई ऐसा नहीं था कि मुझे वहाँ शो करना ही या शौक है. ये ऐसा बाय मिस्टेक हो गया कि एक मैं वहाँ गया और ऊपर से इधर 370 का हो गया था. एंड अगेन मैंने जब इनके बारे में सुना है कि फेडरेशन इतनी पुरानी है और वेल नोन फेडरेशन है, जिन्होंने बहुत सारा काम कर रहे हैं अपने वर्कर्स के लिए. 6,000 घर ये बना रहे हैं. 50,000 मैं पहले 600 से अभी. तो मेरा सर आपसे ये रिक्वेस्ट है कि जब कोई भी आदमी उठ के
एक नोटिस भेज देता है, ये इनकी वेल नोन यू नो कंपनी, इनकी फेडरेशन है, आप सही लोगों को सुने, किसी और ने फेक बंदे ने अपना एक नोटिस निकाल दिया, फेक बंदे ने प्रोटेस्ट भी कर दिया। मैं मीडिया से रिक्वेस्ट करता हूँ आप सही लोगों को सपोर्ट करें। जब मैंने तिवारी जी के बारे में सुना, पटेल सर के बारे में सुना, इनकी फेडरेशन के बारे में सुना कि ये लोग वाकई में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो मैं खुद इनसे मैंने फ़ोन करा, क्योंकि पहले तो मैं यही कन्फ्यूज़ था कि दोनों में से कौन सही है कौन गलत है। जब मैंने बहुत सारे मेरे एक्ट्रेस दोस्त का मैं नाम नहीं लूँगा सबसे पूछा, सब ने इनकी तारीफ़ करी और इनकी फेडरेशन की तारीफ़ करी। मैंने सर को कॉल करा कि सर इट वॉज़ बाई मिस्टेक, मेरा कोई ऐसा इंट्यूशन नहीं था कि मुझे देश के वासियों को, मेरे फैंस को या फेडरेशन को हर्ट करना। तो फिर मैंने इनको फ़ोन करा कि मैं आ रहा हूँ एंड मैं स्पेशली आया हूँ, एंड अगेन अगर मेरे से कोई गलती होगी बाय मिस्टेक तो मैं अगेन क्षमा मांगता हूँ फेडरेशन से भी और पूरे मेरे फैंस से भी, मीडिया से भी और पूरे इंडिया से। आठ तारीख का था तो मैं गया हूँ 3 तारीख को ना, मैंने भी तो बोला शादी में आपने परफॉर्म किया वो 8 तारीख को। जी जी, कहीं आपको ऐसा नहीं लगा कि वो कैंसिल कर देना चाहिए, बवाल हो जाएगा भारत में भी और पाकिस्तान में भी, ये मुद्दा उठेगा? मेरे हिसाब से सर की पहली बात तो जो उनकी बात है मैं उनको बिल्कुल एग्री करता हूँ, किसी को क्या हर्ट होता है इसकी आप गारंटी ले सकते हो। अब बहुत सारे पाकिस्तानी के गाने बैक टू बैक आ रहे हैं, 2 महीने पहले भी कोई गाना आया था और मैंने सर से भी रिक्वेस्ट करी है कि जैसे लेजेंड सुन नहीं गया, मैं पिछले 5 साल से उनका कोई गाना नहीं आ रहा, उदित नारायण जी के गाने नहीं आ रहे, शाम मेरा बेस्ट फ्रेंड है उसके गाने नहीं आ रहे, लेकिन आप आतिफ असलम के गाने दिखवा रहे हैं, रात के गाने आ रहे हैं। तो अगर ये चीज़ सबके लिए लागू हो तो मैं इनके साथ अग्री हूँ और मैं अभी दिन का मेमोरी बन गया हूँ अगेन, क्योंकि मेरी फैमिली है, मैं मुंबई से हूँ, मुंबई में मैं गाने गाता हूँ, तो मैं किसी तरीके से भी इनको हर्ट नहीं करना चाहता। वही मैं कह रहा हूँ, अगर मैं यहाँ से गया हूँ गुरुद्वारा तो खुला ही हो ना मेरे लिए, वो तो मैं जाऊँगा ही जाऊँगा, ठीक है। पुलवामा अटैक के बाद से तिवारी जी ने बताया मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहता, सिर्फ आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर मैं यहाँ से जाता हूँ मुझे वीज़ा मिलेगा तो मैं जाऊँगा या ना जाऊँगा बताइए। कोई भी यहाँ से जाता है कैसे जाता है, आज मैं न्यूज़ से फिर बोलना चाहता हूँ कि आप लोग मुझे तो हमेशा आप सपोर्ट करते हो, मुझे आपसे कोई नाराज़गी नहीं है, आपने एक भी बात मेरी अगेंस्ट नहीं करी। अभी किसी क्रिकेटर की शादी हो रही है आप लोग खुश होकर डाल देते हैं कॉन्ग्रेचुलेशन, आप क्यों सपोर्ट करते हैं आप बताओ, आप बंद करो। मुझे नाम भी नहीं पता, कोई बॉलर है पता नहीं क्या नाम उसका, उसकी इंडियन लड़की के साथ शादी हो रही दुबई में और आप बड़ा खुश होकर डाल देते हो कि हाँ जी उसकी, आपको भी हमारे साथ सपोर्ट करना चाहिए, ये नहीं कि ये लागू सिर्फ मेरे पे होता आप क्यों गए, कल को आपको वीज़ा मिलेगा आप जरूर जाएंगे। मीका जी बात वीज़ा मिलने की नहीं है, मीका सवाल ये है कि जो पुलवामा अटैक के बाद से ये बात मैं कह रहा हूँ अच्छा जी अब मैं बोलूँ सुन लिया, इट वॉज माई मिस्टेक, इट वॉन्ट रिपीट अगेन। ये कंट्री का इशू नहीं है। अच्छा एक सेकंड लेट अस स्टॉप वन बाय वन टाइम नाउ से आप
आप कितनी नॉलेज रखते हैं सिंगर्स के बारे में? मैं भी प्यार से बोल रहा हूँ, एक सेकंड आप पूछिए, मेरा जवाब तो दीजिए, एक सेकंड शांत हो जाइए। मैंने आपको सुन लिया और मैं बिल्कुल कंट्रोल, डोंट वरी, मैं बहुत ज़्यादा सहम गया हूँ, चिंता मत करो। सर एक सेकंड, एक सर मैं कंफ्यूज हो जाऊँगा, मैं जवाब देने बार बार आपसे पूछ रहा हूँ, आपका नाम क्या है? एक सेकंड, एक जस्ट सम गोइंग ओनली ओन टू मिनट्स। आपको पता दो महीने पहले नया कक्कड़ और रात्रि का शो हुआ, आपको पता है? क्यों नहीं बोलते आप लोग? आपको पता, एक सेकंड, एक सेकंड आपसे पूछ रहा हूँ, सोनू निगम और आतिफ असलम का शो हुआ है चार महीने पहले, क्यों नहीं बोलते आप जस्ट मेरे पे कि आपका नाम होगा, मेरी न्यूज बनेगी इसलिए? एक सेकंड आप बताइए, आप बताइए, जवाब दीजिए। अगर आपको नॉलेज है, अभी अभी रश्के का मतलब गाना है, एक सेकंड आप सुनेंगे तो मैं कैसे चलेगा? एक सेकंड, आप मुझे, अभी गाना आया है सोचता, एक सेकंड आपसे पूछ रहा हूँ, नहीं नहीं आप मेरी बात तो सुनिए, नहीं नहीं आप मेरी बात, मेरा पहले मेरी बात का मेरी भी सुने, मुझे सुनना नहीं आपकी, फिर आप बोलते मैं जा रहा हूँ। उसी जगह पे आतिफ और नेहा का शो हुआ था, आपको पता है किसने कराया था वो शो? किसने कराया बताइए? अब ये चाहते मैं भड़कूं और आपका फिर मीडिया चल जाए, कहाँ पे हुआ था मीका? इनको पता है, आप बताइए ना, इनको पता है? नहीं नहीं उनको नहीं पता, पूरा लेफ्ट, बाजी लेफ्ट, राइट राइट, बाजी लेफ्ट, राइट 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 राइट।